ये देखिए सॉल्यूशन हम कैसे ठीक करेंगे। ये हमारी 15 प्रो है, ये हमारा 15 प्रो का वाइट डिस्प्ले हो चुका है। ये हम कैसे रिपेयर करेंगे ये हम आज आपकी इस वीडियो में बताएंगे। ये देखिए 15 प्रो अंदर तक दिखाओ। ये पहले भी रिपेयर हुआ है फोल्डर, और ये देखो अंदर तक। ये करेंगे हम ठीक आज। ये यहाँ से दिक्कत कर रहा है, यहाँ से